जब गौ माता मीडियम हाइट की और जो पूंछ है वो धरती को टच करती हुई शानदार पीठ पुट्ठे की और उससे भी बढ़ के उसका शानदार अडर, तो ऐसी गाय बहुत ही कम देखने को मिलती है जो आज आपके लिए सेल के लिए उपलब्ध करवाई जा रही है। तो उससे पहले सभी दोस्तों और मित्रों को नमस्कार, राम राम। आप देख रहे हैं रावजी डेयरी फार्म और मैं गौरी शंकर। अगर इस गाय के बारे में या गाय के बारे की डिटेल और बात की जाए तो गाय की अभी सेकेंड टाइम डिलीवरी होगी, दूसरी बार अभी ये बच्चा देगी। और जो थनों का साइज है, टीट्स का ब्लैक कलर, मुठिया थन, जिसकी अपने दूध निकालने के अंदर बिल्कुल आसानी, यानी कि किसी तरह की कोई परेशानी न हो। और अगर इसके ट्रांसपोर्ट की बात करें तो भी इसकी डिलीवरी टाइम में अभी लगभग 15 दिन का समय बाकी है। अगर कोई भी भाई इसको खरीदता है तो उसके घर पर ये गाय बिल्कुल सही सलामत तो अच्छी तरह से पहुंच जाती है, क्योंकि रास्ते में डिलीवरी होने वगैरह किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं होती। और जब किसान के घर पे पहुंचेगी तो वो उसके माहौल के अंदर, वहाँ के रहन सहन, खान पान के अंदर बिल्कुल सेट हो जाएगी। जब गाय की डिलीवरी होगी तो उसके बाद क्या रहता है कि गाय दूध वगैरह कम नहीं करती है। तो इस तरह से इस गाय की डिलीवरी में अभी लगभग 15 दिन का समय बाकी पड़ा है। और इस गाय की कीमत की बात की जाए तो इतनी शानदार, इतनी बढ़िया, इतनी अच्छे हम साइज़ वाली गाय की कीमत 45,000 रुपये डिमांड की जाती है, जो बहुत ही एक रिजनेबल प्राइस है। और जो भाई खरीदना चाहते हैं, जो स्क्रीन पे नंबर देख रहे हो, इस नंबरों पे कॉल करके, व्हाट्सएप मैसेज करके आप इस गाय के बारे में और अधिक जानकारी ले सकते हैं। अगर हमारे द्वारा दिखाई गई अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय गौ माता।